दोस्तों, मैं डॉक्टर शिव कुमार सिंह आपको एक ऐसे औषधि के बारे में बताएंगे जो आपको खांसी में बहुत मददगार होगी। तुलसी हनी सिर्फ प्राकृतिक खांसी नहीं, पूरे सेहत के साथ मौसम बदलते ही खांसी, जुकाम, खरांश गले में आम बात हो जाती है। लेकिन अब हर खांसी का एक मीठा इलाज है तुलसी हनी। ये है शुद्ध शहद और तुलसी के अर्क से बना एक प्राकृतिक उपाय जो न सिर्फ गले को आराम देता है बल्कि आपकी इम्यूनिटी को भी मजबूत करता है। बिना किसी केमिकल के बच्चों से लेकर बड़ों तक के लिए सभी के लिए सुरक्षित। आधा कप गुनगुने पानी में 10 ml दवा पीना है सुबह दोपहर शाम। यह दवा बच्चों को 5 ml सुबह दोपहर शाम। तो अब खांसी को कहिए अलविदा और अपनाइए तुलसी हनी, प्राकृतिक भरोसा, मीठा इलाज। धन्यवाद।